साइकोलॉजी के अनुसार रात में अचानक नींद टूट जाने का मतलब है कि आपकी आत्मा किसी के सपने में गई हुई है या फिर किसी ने आपको बहुत ज़्यादा सोचा हुआ होता है। साइकोलॉजी कहती है कि यदि आप चाहते हो कि आपकी बात को कोई ना भूले, तो आप उसी बात को एक कहानी के तौर पर बताइए। कहानी को इंसान जल्दी याद और लंबे समय तक याद कर पाते हैं। साइकोलॉजी कहती है कि यदि आप किसी कारणवश झूठ बोल रहे हो, तो आप हल्का सा शर्मा जाइए। ऐसा करने से लोग आपकी बातों को सच मान लेते हैं। साइकोलॉजी कहती है कि आंखें बंद करने से आपको चीज़ें जल्दी याद आ जाती है। अगर आप कोई चीज़ भूल जाते हो, तो उसे आंखें बंद करके याद करने की कोशिश करें। आपको वो चीज़ ज़रूर याद आ जाएगी। साइकोलॉजी कहती है कि प्यार और सेक्स को लेकर दिमाग अलग अलग तरीके से सोचता है। प्यार के बारे में सोचने वाले इंसान शांत होते हैं, जबकि सेक्स की सोचने वाले इंसान आक्रामक हो जाते हैं। वे प्यार पाने की नहीं, पकड़ने की तैयारी में रहते हैं। साइकोलॉजी कहती है कि जिन्हें प्यार नहीं मिलता, वे तन्हा और अकेलापन अधिक महसूस करते हैं। वे अवसाद जैसी समस्या से ग्रस्त हो जाते हैं, पागल भी हो सकते हैं और हृदयघात की वजह से उनकी मृत्यु भी हो सकती है। मनोविज्ञान कहता है कि जब आप किसी को प्यार की नज़र से देखते हो, तो उस वक्त आंखों की पुतली फैल जाती है। साइकोलॉजी कहती है कि लड़का जब प्यार करता है तो वह दिमाग से करता है, लड़की जब प्यार करती है तो वह दिल से करती है। इसलिए वह अपने प्यार के लिए सब कुछ छोड़ने के लिए तैयार हो जाती है। साइकोलॉजी कहती है कि अगर कोई आपसे मन ही मन बेहद प्यार करेगा और चाहने लगेगा, तो वो कभी भी आपको आई लव यू नहीं बोलेगा, बल्कि आपका पूरा ख्याल रखेगा और इस बात से डरेगा कि कहीं वह आपको खो ना दे।